क्या नाम है तेरा? करण। बाप का नाम? सांप क्यों सूंघ गया हरामी? बाप का नाम? मालूम नहीं। मां का नाम? मालूम नहीं। कोई हैरानी नहीं, आखिर तेरे जैसों के कितने बाप होंगे, खुद तेरी मां को भी मालूम नहीं होगा। आखिर तू ठहरा कंधे कटर की कंधी पैदाइश है।